अरे मेरी शक्ल देखो इधर, छोटी बच्चा से कैसा लग रहा है मोटू? बहुत अच्छा लगा, मुझसे दिल चाह रहा है यहीं रुक जाऊं, है ना? Hey guys, what's up and welcome back to my channel. I hope you all are doing well, and today I'm gonna react on Aayoush-Alizeh first helicopter ride together, and I'm super excited for it because हर किसी का dream होता है यार ये सब करना. So without any further delay, let's get started. आज दिन मजा आउँछ तिमी जस एउटा सपना थियो नि त यो साइकल लिएर त त्यस्तै मजा नै. ओके सो म चाहिँ रेडी भइसक्यो अनि मेरो पछाडि चुडेल रेडी भइसक्यो है. अनि इसमें तो रात को ये दिखाओ यार. अरे तुम्हें नहीं यार ये जैकेट दिखाओ. उसके और मेरी सेम है दोनों की, और हम अभी नहीं पहनेंगे अभी क्योंकि अभी पहनेंगे तो अंडर फ्राई हो जाएंगे हम. तो ऐसे पहले अंडे जैसी है तो फ्राई भी हो जाएगी. फ्राई हो गया ठीक है. ऐसे पॉइंट मार देना. रेडी भइसक्यो. अब ड्राइभरलाई बोलाएको छु. हाम्रो ड्राइभर आउने बित्तिकै म हिँडिहाल्छु. अनि हाम्रो आजको यस्तो प्रब्लम भइरहेको नेटमा होइन. हिजो राति मैले अपलोड गरेको होइन हेर्नु, अहिलेसम्म अपलोड भइरहेको प्रोसेसिङमा वेटिङमै छ. भने कतिवटा अपलोड हुन्छ मलाई थाहा छैन. यो मोटिभेट भएर यहाँ निस्केपछि म गाडीमा देखाउँछु हजुरलाई. धेरै काम गर्नु ल है त. यता काम सबै गर्नु लागि चाहिँ धेरै नै अझै नि. अनि त्यही मेरो भ्लग अपलोड म टेन्सन भइरहेको आजको बिहानको 6 बजिसक्यो. भने भ्लग अपलोड No. तुम्हें ऑफ कैमरा कुछ इंतजाम करा उसका. रुको मेडिसिन देता हूँ उसको. मेडिसिन दवाई क्या जरूरत है. तो ये हम निकल रहे हैं, ऑन द वे हो गए. और आयुष की ड्रेसिंग आप लोग देख सकते हो. आयुष देखो इधर. ओए फुल स्वैग. बिलाल भाई देखो इधर. ओए ओए मम्मी. ओए ओए सबसे अच्छी मम्मी लग रही है. इसमें आगे आगे जा रही है. इसमें हम सबसे ज़्यादा एक्साइटेड है. वो सब चीज़ों को लेकर एक्साइटेड रहती है. लेकिन छोटे बच्चे जो होते हैं ना वो कुछ ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं हर एक चीज़ को लेकर. जैसे कि इज़्मा. और बिलाल. जैसे इज़्मा और आयुष. आई थिंक दिस इज़ द फर्स्ट टाइम जो हम लोग इतनी सुबह सुबह अपने रिजॉर्ट में उठे, क्योंकि हमारी तो सुबह ही 12 बजे होती है रेडी. हम लोग 2 बजे तक होते हैं और घूमने हम लोग 4 बजे जा रहे होते हैं. 4-5 बजे से. दिस इज़ द फर्स्ट टाइम जो इतना सुबह सुबह हम उठे. इसमें अलग ही चले जा रही थी. देखो ब्लॉग ही करा है हामी सिराखौँ. अब त्यही चढेपछि मजा देखाउँछु. यस मॉम पढ़ी. आयुष ने पढ़ी. त्यहाँ गएर भेटाउँछु मजालाई. अति नै गर्मी होला. यो लुगा लागि मेरो जिउ तातेर यो झन् यति मुखमा उठ्छ. पुग्ने बित्तिकै समेत एयरपोर्ट छेउमा पुगिसकेको छौँ है. हाम्रो छेउमा छ एयरपोर्ट. इज़्मा के बैग को आयुष ने पकड़ा और उसमें से ये चीज़ें गिरा दी. कोई बात नहीं. हाँ कमज़ोर है, वेट नहीं पकड़ सकते. ओह ऐसी बात है. मम्मा को जितनी सूरतें आती है मम्मी ने पढ़ ली होंगी, है ना मम्मी? चारों कुल आयतुल कुर्सी. यासीन पढ़ने की तैयारी अब. नहीं. देखो जरा अम्मी कुछ ऐसे बॉर्डर लगता है. अम्मी हेलीकॉप्टर के जो डोर्स होते हैं ना वो खोले हुए होते हैं. अच्छा. हाँ ऐसी हवा आएगी मज़े वाली. सो गाइस अभी हम लोगों ने चेकिंग करवाई है. अभी हम अंदर जा रहे हैं. चेकिंग हो रही है. बोर्डिंग पास हमारे पास है. कुछ इस तरीके से बोर्डिंग पास. तो अभी हम वेट कर रहे हैं. इधर आएगा हमारा हेलीकॉप्टर आफ्टर 20 मिनट्स. आयुष, बिलाल,
इससे पहले वेट करने की वो अलग ही होती है ना, मतलब डर भी लग रहा होता है, एक्साइटमेंट भी होती है। अनि हामी चाहिँ यता एयरपोर्टभित्र सबै अनि यिनीहरू दुईजनाको बिहानदेखि झगडा गरेर त 30-31 मात्र भएर खाँदाखेरि किनभने यो यसमा चाहिँ मलाई कस्तो खालको जसमा थमाएर गएको थियो। अनि त्यही हो यता यस्तो छ यसमा ह्याप्पी अरे ल अनि त्यही हो। अनि यहाँ यस्तो झगडा हुन्छ नि। अनि यो मोडी सरको फेरि नखरीवाले जब भी टिकटक टिकटक खाते भी टिकटक सोते भी टिकटक में ऐसी पता नहीं यही होती है इन्फ्लुएंसर क्रिएटर की लाइफ। खाते पीते सोते हुए आई थिंक सपने भी वही आते होंगे। दो जल्दी क्या थप्पड़? अरे घर यार घर के मामला तो मतलब बाहर मत लेके आया करो, इतना बुरा लगेगा कि सबको पता लगेगा तुम पिटते हो मुझसे। हाइट तो आती नहीं और मैं ऐसे करूँ तो हाइट तो आती नहीं तुम्हारी तो ठीक। अनि मेरो चाहिँ एउटा आज एकदम ठुलो प्रब्लम भइरहेको छ है गाइस, हजुरले हेर्न सक्नुहुन्छ यो मेरो ब्लग है बल्ल 59 भयो कि म अघि घरबाट निस्कन 2 घन्टा हुँदैछ अब बल्ल 59% भन्नु। अब के गर्ने भन्नु, म रात सुत्दैन नि यो ब्लगले गर्दा मेरो आयो नि त के छ ल त पसाइन के भयो। आई थिंक यही लोग हैं जो वेट कर रहे हो, कोई है भी नहीं है ना। अनि फेरि टिकटक छ आएर यो इजी त के हो पोलार बियर जस्तो देखिन त तुम तो काली पोलार बियर जस्तो देखिन देखिन यस्तो तनाव छ मलाई। आ गया हेलीकॉप्टर फाइनली। कैसे लग रहा है आपको? कैसे लग रहा है सब मुझे फिलहाल अब कैसे लग रहा है? आप एक्साइटेड हो? अब ऊपर यही एक दुख की तुम्हारे साथ बैठ नहीं पाऊंगा। झूठ नहीं, क्यों आप तो बैठोगे, मम्मी आगे बैठेंगी, मुझे नहीं पता, मुझे तो बैठना है आपके साथ। नहीं मुझे नहीं पता, मुझे तो वैसे ही डर लगता है हेलीकॉप्टर से एरोप्लेन से भी। मुझे तुमसे हाँ वो तो सबको ही पता है क्या मुझे डरते हो। तो गाइस हम जा रहे हैं, हेलीकॉप्टर किधर है? अरे आ रहा है सामने सुनने ऊपर आ गया हो रहा आ गई हमारा हेलीकॉप्टर। अनि मैले उसका ब्लग बनाउनु दिएको एकचोटि मैले ब्लग बनाएर राखेन कसम से बनाती हूँ। अनि त्यो हाम्रो हेलिकप्टर आइसकेको छ अगाडि अनि हामी जाँदैछौँ अब। अनि मेरो जिन्दगी फर्स्ट टाइम हेलिकप्टर चलाएको अनि स्नो पनि तुम्हारी फर्स्ट टाइम होइन दोनों मेरी फर्स्ट टाइम सबकी फर्स्ट टाइम है। हाँ के छ रे एबिसीमा छ नि बेस क्याम्पको अगाडि चाहिँ एउटा होटेलको अगाडि चाहिँ धेरै मान्छे छ कि मुभमेन्ट पनि बढी छ। सबैजनालाई चाहिँ अर्को ग्राउन्ड साइडमा चाहिँ ल्यान्ड गर्दा बेटर किनभने कोही पनि हुँदैन। आउँदै बस्छ मेरो हाम्रो यता यो अगाडिको है। अनि अब चाहिँ हामी जाँदैछौँ हाम्रो के अरे ल्यान्डिङ चाहिँ हाम्रो ल्यान्डिङ चाहिँ अरू ठाउँमा हुँदो रहेछ किनकि अलिकति अरू ठाउँमा धेरै क्राउड छ अरे। अनि त्यो अरू यता भन्ने कुरा गऱ्यौँ अनि अलिकति प्राइभेट ठाउँमा ल्यान्डिङको लागि गर्नुपर्छ अन्त आफ्नो टाइम स्पेन्ड गर्नलाई। यहाँ पे तो बहुत हेलीकॉप्टर की आवाज आ रही होगी, सुन तो क्या ही रहा होगा। कितना सुंदर नजारा है। सात समुद्र पारी तिमी सात समुद्र पारी हात समाई सँगसँगै तिम्रो हिँड्न चाहन्थे म। जीवन अँध्यारो छ मेरो तिमी बिना, तिमी उज्याली बनिदेऊ न। ये लोग आपस में किसके थ्रू ही बात करते हैं, वरना आवाज तिमी चढी गयो मलाई यतै के अब समारिदेऊ म। यी बादल पनि गर्छन् सब तिम्रै लागि धड्कन्छ मेरो आँखाले तिम्रो आँखालाई देखि लजाउँदै फर्कन्छ किन। दिनहोस् कि रात तिम्रै यादले सताउँछ मध्यरातको
बजिरहन्छ ती सात समुद्र दरिया ती सात समुद्र दरी माया यार सब कुछ वाइट वाइट पहुंच गए। कान वान ठीक है? ठंड, अरे हाँ ठंड है, बात हमें पता चलेगा। मुझे इतनी लग रही नहीं रही। अरे यार कैसे लग रही मुझे? वाओ तो पकड़ो, पकड़ो। गाइस हम इतने करीब आ गए इन पहाड़ों के, ओह माय गॉड। और ठंड है यार, ठंड है। हम उधर इसलिए नहीं जा सकते बिकॉज उधर लैंडिंग नहीं हो सकती, उधर कोई एक चेक मतलब वो रिहाइश भी नहीं है इतना। ओके सो ये थी वीडियो। तो पहली चीज तो मुझे जो लगाना है हेलीकॉप्टर राइड इटसेल्फ बहुत ड्रीम होता है यार। लगभग हर किसी का होता होगा, यंग एज में तो हर किसी का होता है। आज के टाइम पे जनरेशन में मुझे लगता है 95% से ज़्यादा लोगों का होता होगा ड्रीम। और वो चीज़ करना और साथ में करना इज़ वेरी स्पेशल। तो वो चीज़ मुझे बहुत बहुत अच्छी लगी और वो एक्साइटमेंट पता भी चल रही थी ना, तो वो देख के बड़ा अच्छा लगा यार। एंड आई एम सुपर एक्साइटेड कि मैं आगे की चीज़ भी देखूँ। और बट इस वीडियो के लिए आई होप आपने एंजॉय किया होगा। एंड इफ यू लाइक देन प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल बिलो। एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन बाय बाय।